Assalamu alaikum, everybody. I hope you're doing well. And we are starting this journey of revising chemistry. And we will hopefully prepare ourselves for the June 2023 exam. Ab toh hai, April mein bhi start ho jaate hain. A couple of things. I will try to keep live streams at 9 p.m. every day. And I will communicate to you through the rapid revision groups for each grade. So we have grades for, we have groups for 9, 10, 11, A1 and A2. So if you're not part of it, I would suggest you join them. Make sure that you subscribe to the channel. You click that bell icon so that you can obviously easily connect and figure out when the live stream is going to be. So you don't have to remember. Okay. I hope that this will really, really help you out. Without further ado, let's start. So we're starting the syllabus that is for 2023. And that's the one we will focus on mainly. This syllabus has some minor changes from the ones that were before it, and a few things have been added. I'm really glad that, so I remember that 3 years back, I think, many students have said, they have given me two suggestions. I'm really thankful to you for giving me those suggestions. First one was that some students prefer ke baat Urdu aur English dono ko mila ke bilingual tarike se ki jaye. So I will try to do that. Agar kahin par koi baat samajh nahi aati hai, so feel free to just write in the comments or WhatsApp me or DM me on Insta so that I can make adjustments. Just hope, kyunki hamara maqsad hai baat samajh aani chahiye. Okay, that's the point. And second thing was that many students were saying that a darker background helps when revising or when going through this later on, especially considering that you're most likely revising at night. So is what I say, I was hoping that, so I'm trying to do that. I will keep on learning from you and I hope to be able to teach you a few things. So let's start. This is atomic structure and this is O-levels atomic structure. Now, the first idea is, what exactly is an atom? What's so special about the atom that we are so obsessed with it and we are just going to focus too much on that? So what exactly is an atom and why is it special? So the first idea about that is ki atom is the smallest thing, and if I stop there, that will be wrong. It's the smallest particle that has the same properties as an element. So smallest particle that can behave like an element or has the same chemical properties as that of an element. So agar main hydrogen ki baat karun to hydrogen ka jo atom hai na, it can act as hydrogen. Wo mere paas 10 ho 15 ho atoms ya 10 moles ho ya 10,000 ho jo bhi ho, they can individually even can act like one particle that can have the same properties as hydrogen when it comes to reactions and all. Okay. Now the second thing is, ki achha theek hai, hamein pata lag gaya ke we have this particle and it's behaving like an element. Then what exactly is it made of? So this is nothing new for us, that atom is made of two main things. There are two main things. So I know that when we do that, many students give me a surprise that, wait a minute, there's supposed to be three, right? So yeah, there is technically three, but they are still inside. They're connected to what we call the nucleus. That's the first part of the atom. And there's the space around it. And that is where the other part of the atom is. And most of the atom is empty. So within the nucleus, you have protons and you have neutrons. So those are the two things that are inside the atom. Okay. And they are inside the nucleus. Hello Ali. Hello Ibrahim. Good to see you all here. And then in the space around it, we have electrons. Now, whenever I'll be writing it, I'll write E for electrons, or and I can also write E negative, but I would strongly suggest that this is just for notes and the revision purposes. Ab wahan pe ye nahi likhna. This is neutron and this is proton. Okay, so we have P positive to show proton, and the reason it's positive is kyunki iska charge plus 1 hum lete hain. Hum plus 1 iska charge isliye nahi keh rahe ki iska charge 1 hai. Aap physics padhte ho, usme humne dekha hoga charge ka unit to coulomb hota hai, but iska jo ratio of charge hai wo plus 1 hai. That is why we take that. Similarly, neutron is 0 and electron is minus 1. Again, these are all ratios of charges
they are not exactly these values in coulomb. But वो जो भी exact value है, it doesn't matter. What matters is कि हमारे पास relative charges क्या है, ratio क्या है हमारे पास. So that is proton, neutron and electron. And protons, neutrons and electron, they all have a very significant role. जो atom की properties की जब हम बात करेंगे. So जो हमारे पास proton है, अगर हम किसी भी एक atom को लें और उसके protons को change कर दें, तो हमारे पास उसका element change हो जाएगा. So that means किसी भी एक element के लिए number of protons is like its identity. It's very important that we have the same number of protons every single time. ठीक है, तो हमारे पास जितने भी protons होंगे वो हमारे पास सब के सब एक ही element के अंदर एक ही तरह के protons होंगे. Now let's see, we have a neutron and we change the number of neutrons that we have. Now when that happens, न्यूट्रॉन्स डिटर्मिन द आइसोटोप्स. न्यूट्रॉन्स से हम डिफरेंट आइसोटोप्स क्रिएट करते हैं एंड देर आर सम ऑफ देम दैट आर रेडियो एक्टिव. आई एम थ्रोइंग दीज वर्ड्स आउट, अभी मैं इनको एक्सप्लेन करता हूँ. सो न्यूट्रॉन इज बेसिकली चेंजिंग द आइसोटोप ऑफ दैट पार्टिकल. आइसोटोप क्या है अभी हम इसको डिस्कस करेंगे. एंड इलेक्ट्रॉन्स, इफ़ यू चेंज दैम, एंड बिकॉज यू हैव बीन स्टडिंग केमिस्ट्री, यू नो दैट इलेक्ट्रॉन्स प्ले अ वेरी वाइटल रोल वेन इट कम्स टू द केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एनी थिंग. देन इलेक्ट्रॉन्स बेसिकली चेंज द आयन एंड दे मेक डिफरेंट आयन्स बेस्ड ऑन हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स यू हैव. सो वी हैव प्रोटॉन्स, वी हैव इलेक्ट्रॉन्स, वी हैव न्यूट्रॉन्स. ईच ऑफ देम प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल वेन इट कम्स टू वॉट द प्रॉपर्टीज ऑफ द एटम आर. ठीक है, सो ये हमारे पास इसकी एक ज़रूरी बात हो गई. ऑलराइट, so we have ions, isotope, elements, and all of them are playing us their own role when it comes to like dependency on these, which we call subatomic particles. So jitne bhi na aapke paas protons, electrons, neutrons, they are called subatomic particles. theek hai, ab dekhte hain ki ye isotope kya hai, ye element kya hai, and why are they important. So element is basically the simplest thing. So element is a pure substance. So they are the pure substances made of only one kind of atoms. Okay? They can be made of molecules as well, and we'll talk about ki molecule kahan se aata hai, ya abhi to hum sirf atom ki baat kar rahe hain na. So all the elements have just the same kind of atom. So agar main iron ki baat karun to all iron atoms will be exactly the same. Agar main electron uski baat karun to wo change ho sakte hain, wo neutron change ho sakte hain, but jo uske protons honge for iron, they will all be the same. Iron is 26 protons every single time. यूरेनियम इज 92 प्रोटॉन्स एवरी सिंगल टाइम. हाइड्रोजन इज 1 एवरी सिंगल टाइम. तो उसको बिकॉज दैट्स एन एलिमेंट, उसमें सारे के सारे एटम्स एक तरह के होंगे. अगली चीज है आइसोटोप. ओके, आइसोटोप क्या होता है? आइसोटोप इज एटम ऑफ द सेम एलिमेंट. सो दैट्स इंपॉर्टेंट कि वो एटम है वो सेम एलिमेंट का एटम है. ठीक है, ऑफ सेम एलिमेंट with different mass. तो इसके लिए हमें अब ये देखना है कि mass आता कहाँ से. So if you go back to this, protons have a mass of what we call 1. तो proton का mass है 1, neutron का mass है 1, and the electron, it has such a light mass कि हम इसको 0 बोल देते हैं. That's negligible. उसका mass actually में 0 नहीं होता, but we just assume that because it is so small, it's going to be 0. Okay, assalamualaikum Isa, assalamualaikum Musa. Maths ke liye, if you have any questions, feel free to WhatsApp those to me, I'll be happy to help. But yeah, right now we are focusing on chemistry at the moment. Okay, so we have isotopes, we have element, we have those isotopes are made of the same element. अब इसका मतलब क्या हुआ कि एलिमेंट तो बनता था प्रोटॉन से. सो दैट मींस आई कैन से दैट इंस्टेड ऑफ सेइंग एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट, आई कैन से दैट एटम्स विद सेम नंबर, एंड आई एम राइटिंग NO टू शो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स. एंड देन बिकॉज दे हैव डिफरेंट मास, और वो मास कहाँ से आ रहा है,
If you look at the atom, you have protons which have mass, you have neutron which has mass. और इलेक्ट्रॉन का तो मैस है नहीं तो विल जस्ट इग्नोर इट. सो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को ऐड कर दें सो टोटल मैस आ जाएगा. सो दैट्स व्हाट वी हैव. सो वी से दैट दिस इज द डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. ओके सो इंस्टेड ऑफ सेइंग वी विल से दिस इज डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. सो अब क्या हुआ, एग्जामिनर समटाइम्स आपसे कहते हैं कि जस्ट डिफाइन आइसोटोप. तो आप तब कह सकते हो कि एटम ऑफ सेम एलिमेंट विद डिफरेंट मास और एटम विद सेम प्रोटॉन्स बट डिफरेंट न्यूट्रॉन्स, आप दोनों बातें कर सकते हो. बट अगर एग्जामिनर कहे दैट डिस्क्राइब और डिफाइन द आइसोटोप और इन टर्म्स ऑफ सब एटॉमिक पार्टिकल्स के एटम के अंदर जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उनका नाम लेकर आपने बताना है, देन वी से इट्स सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स विद डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. अब वहां पर अगर आप बोलोगे ना दैट एटम ऑफ सेम एलिमेंट यू हैवन्ट टॉक्ड अबाउट सब एटॉमिक पार्टिकल्स, तो तब ये बात ठीक नहीं होगी. सो आपने जब भी आइसोटोप की डेफिनेशन देनी है आपने देखना है क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है. इनफैक्ट दैट इज ट्रू फॉर ऑल द क्वेश्चन दैट वी हैव इन एग्जाम. सो अगर उसने सब एटॉमिक पार्टिकल्स की बात की है तो तब हम सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स बोलेंगे. ओके ऑलराइट. Alright, moving on. So we have isotope, we have this. Then we said ion. So ion kya hota hai? Ion is atom or group of atom with charge. So atom or group of atom with charge. To kya atoms pe charge nahi hote? Let's see. Okay. So let's see what's happening here. So atoms ke upar protons hote hain, electrons hote hain. Protons bring the positive charge, electrons bring the negative charge. So protons ka positive charge aur electrons ka negative charge, they can cancel out, they can cancel each other out, and that is what happens. Basically we have equal number of protons and neutrons. So that is one important fact about atoms. Atoms always have the same number of protons as the neutron, as the electrons. Neutron upar niche ho sakte hain, but proton aur electron same hote hain. So jab wo change ho jata hai, ab change kaise hota hai? Electrons can be taken in, electrons can be given out, aur atom in dono cheezon ko karta hai. Haan, electron share bhi karta hai wo, but these are the two main things that we are going to do. So आयंस बनाने के लिए आपने सिर्फ ये देखना है इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा आए हैं या इलेक्ट्रॉन्स गए हैं. जब इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे किसी भी एटम के ऊपर तो उसको हम बोलेंगे कि वो नेगेटिव हो गया. सो नेगेटिव मींस एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स एंड पॉजिटिव मींस इट इज गोइंग टू बी द व्हाट यू कॉल पॉजिटिव मींस दैट इट हैज लॉस्ट इलेक्ट्रॉन्स. सो नेगेटिव मींस इट हैज गेन्ड इलेक्ट्रॉन्स, पॉजिटिव मींस इट हैज लॉस्ट इलेक्ट्रॉन्स. सो पॉजिटिव का मतलब है डेफिसिट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो पॉजिटिव का मतलब है दैट डेफिसिट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ओके सो डेफिसिट यानी कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, एंड नेगेटिव का मतलब है गेन और एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. और इससे होता क्या है कि हमारे पास पॉजिटिव आयन को हम बोलते हैं कैटायन और नेगेटिव आयन को बोलते हैं एनायन. ओके so that's how we go. Hania's question is the nucleus positively charged? Let's see. Anything is charged based on uske andar protons hain ya electrons hain ya wo kitne hain. So neutron mein agar hum dekhen nucleus mein kya hai, nucleus has protons positive charge, neutrons zero charge. So total hamare paas kya ho jayega, positive. Now electrons are not in the nucleus, to uska matlab kya hai ki electrons are going to be negative. And but they are not in the nucleus, so nucleus pe uska koi fark nahi padega. So yes, nucleus is positively charged. I hope that explains it. Okay? Alright. So we have ions. Ions can be positive, ions can be negative. And it all depends on ki achha wo ion jo hai aapke paas, usne electrons gain kiye ya usne electrons lose kiye. Agar usne electrons gain kiye to wo negative ho jayega. Usne electrons lose kiye to wo positive ho jayega. Assalamu alaikum Sharik. Good to see you here. Alright, so now we know we have atoms. Atoms have nucleus. We have space around them, उसमें इलेक्ट्रॉन है. प्रोटॉन्स हैं, प्रोटॉन से आइसोटोप चेंज होता है या नहीं होता, लेट्स सी. प्रोटॉन डिटर्मिन्स द
द एलिमेंट, तो एलिमेंट ही चेंज हो जाएगा अगर प्रोटॉन चेंज होगा। आइसोटोप कैसे चेंज होगा? न्यूट्रॉन को चेंज करने से। तो आपने प्रोटॉन को फिक्स कर दिया और न्यूट्रॉन को चेंज करते रहे। अच्छा, सो अब कितना चेंज करना है उसको? एग्जाम में बस आपने ये देखना है कि वन या टू से ज़्यादा चेंज नहीं करना है। लेट सपोज एग्जामिनर कहते हैं कि हमारे पास ये एक एटम है, लेट से कैल्शियम, और इसको वो ऐसे लिखेगा। इसका मतलब क्या है? लेट्स सी, द नंबर 20 इन हेयर इज टेलिंग मी द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, द नंबर 40 हेयर इज टेलिंग मी द मास, ओके, और व्हाट आई आल्सो कॉल न्यूक्लियॉन नंबर, ओके, एंड दिस वैल्यू ओवर हेयर, अभी ये जीरो है, अभी ये लिखा नहीं हुआ, दिस इज सपोज टू बी द चार्ज, एंड देयर इज अ वैल्यू ओवर हेयर, दिस इज सपोज टू टेल मी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और सॉरी नंबर ऑफ एटम्स बॉन्डेड। बॉन्डिंग को हम डिस्कस करेंगे आफ्टर दिस। सो बेसिकली अगर यहाँ पे टू होता तो उसका मतलब होता कि दो एटम्स आपस में केमिकली बॉन्डेड है, अगर फाइव होता तो फाइव एटम्स आपस में केमिकली बॉन्डेड है, दैट्स व्हाट इट मीन्स। अस्सलाम वालेकुम। या सो दिस इज हाउ दे गिव अस। नाउ लेट्स से दे से प्रिडिक्ट एनी टू आइसोटोप्स। तो अब आप आइसोटोप्स कैसे बनाओगे? यू टेक द सेम सिंबल, प्रोटॉन नंबर विल ऑल्सो बी द सेम। ऐसा क्यों है? बिकॉज प्रोटॉन नंबर डिटरमिन्स द एलिमेंट, और एलिमेंट नहीं चेंज होता जब भी आप आइसोटोप बदलते हो। सो आइसोटोप में एलिमेंट सेम रहता है, तो यहाँ पर भी एलिमेंट 20 ही रहेगा। तो अब आइसोटोप का मास डिफरेंट होना चाहिए ना, सो यू कैन ऐड वन और टू और सब्ट्रैक्ट वन और टू, ओके, सो डू दैट, ऐड वन और टू और सब्ट्रैक्ट वन और टू। सो लेट्स सपोज मैं कह देता हूँ 40 है, 38, मैं कह देता हूँ 41, बोथ आर आइसोटोप्स। हाँ, सम आइसोटोप्स आर व्हाट वी कॉल रेडियो एक्टिव। रेडियो एक्टिव का क्या मतलब है? व्हाट इट मींस इज दैट दे आर अनस्टेबल न्यूक्लियस। सो रेडियो एक्टिविटी मींस, और रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स मीन दैट दे हैव अनस्टेबल आइसोटोप्स, और अ बेटर वे ऑफ सेइंग दैट वुड बी अनस्टेबल न्यूक्लियाई that give off energy and some particles, radioactive particles. We don't have to get into the detail of that कि कितनी तरह की radiation होती है या radioactivity किस किस तरह से होती है और atom कैसे change होता है, we don't want to get into that. Just remember कि radioactive elements होते हैं, रेडियो एक्टिव एटम्स होते हैं, आइसोटोप्स रेडियो एक्टिव होते हैं। उसका मतलब क्या है कि उसका न्यूक्लियस जो है ना, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, उनका नंबर कुछ ऐसा है कि वो स्टेबल नहीं होंगे। जब वो स्टेबल नहीं होंगे तो वो फॉरन एनर्जी लूज करता रहेगा, और जब वो एनर्जी लूज करेगा सो वो एनर्जी हमें लाइट की फॉर्म में नजर आ सकती है, वो हमें हीट की फॉर्म में नजर आ सकती है, वो हमें डिफरेंट पार्टिकल्स के साथ मिल सकती है कि वो इलेक्ट्रॉन्स निकालना शुरू कर दे या वो प्रोटॉन निकालना शुरू कर दे। अब सवाल ये आता है कि न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन कहाँ से आएगा? न्यूक्लियस कैन ब्रेक डाउन, सो उसमें प्रोटॉन है वो ब्रेक डाउन कर सकते हैं, उसमें न्यूट्रॉन है वो ब्रेक डाउन कर सकते हैं, और उससे डिफरेंट पार्टिकल्स क्रिएट हो सकते हैं। बट अगेन, ऑल ऑफ दैट डिटेल इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर अस। ऑल वी नीड टू नो इज कि रेडियो एक्टिविटी होती है, न्यूक्लियस अनस्टेबल हो सकते हैं, और जब वो होते हैं तो वो एनर्जी लूज करते हैं, वो एनर्जी लाइट या हीट या किसी और फॉर्म में हमें मिलती है। सो एमसीक्यूज में वो कभी कभी पूछ लेता है ये बात के ये चेंज हो रहे थे, ये हीट आ रही थी इन एटम से, क्यों हो रहा है? अब इसीलिए आ रही होगी कि या तो वो रिएक्ट कर रहे हैं और हीट जनरेट कर रहे हैं, या फिर वो रेडियो एक्टिव हैं कि वो ऑटोमेटिकली हीट जनरेट कर रहे हैं। आई एम गुड, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम आफीन। या वी जस्ट स्टार्टेड विद द एटॉमिक स्ट्रक्चर पार्ट ऑफ द सिलेबस। ओके, सो राइट नाउ वी आर डिस्कसिंग आइसोटोप्स। सो वी हैव रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स, दे गिव ऑफ लाइट, सो दे कैन ग्लो, or heat, they can obviously warm things up and all that. So yeah, that's radioactivity. But all of that is fine. So that's all in the nucleus. What about outside the nucleus? So outside the nucleus, we have electrons. And electrons are the exciting part of chemistry. क्यों? क्योंकि electrons की वजह से ही सारे के सारे reaction हैं। ये जितने भी हम chemistry में देखेंगे ना reactions, they are all happening because electrons कुछ कर रहे हैं, और हमने उसको ट्रैक करना है कि वो क्या कर रहा है, कहाँ से आया, किधर को गया, शेयरिंग हुई है, लॉस्ट हो गया है, वो ट्रांसफ़र हो गया, क्या हुआ है उसको। वो इलेक्ट्रॉन को अगर आपको पूरा स्टोरी पता है, आपको पता लग गया कि वो इलेक्ट्रॉन्स कर क्या रहे हैं, वो रिएक्शन है क्या,
ओके सो वहां से आपको पता चल जाता है. सो लेट्स सी इलेक्ट्रॉन्स कैसे होते हैं उसके अंदर. दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. ओके सो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज बेसिकली फिगरिंग आउट दैट हाउ आर इलेक्ट्रॉन्स अरेंज्ड. ओके सो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन का मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स की अरेंजमेंट. अब इलेक्ट्रॉन्स कैसे अरेंज होते हैं. दे आर अरेंज जस्ट लाइक यू गाइज आर. यू गाइज आर अरेंज बेस्ड ऑन योर ग्रेड्स 9, 10, 11, 12 इस तरह से आपके ग्रेड्स हैं. क्यों है ये ग्रेड्स. दे डोंट हैव एनीथिंग टू डू विद यू पर्सनली एक्सेप्ट यू डेमोन्स्ट्रेटेड इन लास्ट ईयर फाइनल एग्जाम कि मुझे एट्थ का जितना आता था मुझे आता है. एट्थ के स्टूडेंट को जितना आना चाहिए मुझे आता है. सो नाउ यू आर प्रोमोटेड टू ग्रेड 9. ओ लेवल्स के स्टूडेंट्स ने ये डेमोन्स्ट्रेट किया कि मुझे ओ लेवल्स के स्टूडेंट को जितना आना चाहिए मुझे वो आता है. एंड सो आई एम एलिजिबल कि मुझे आप ए लेवल्स में डाल दें. सो अब वो स्टूडेंट की एज पे डिपेंड नहीं करता. वो स्टूडेंट की फिजिक पे डिपेंड नहीं करता. ऑल इट डिपेंड्स ऑन इज क्या उनको उतना नॉलेज है. डू दे हैव द सेम लेवल ऑफ नॉलेज एज इज रिक्वायर्ड इन ओ लेवल्स. तो उनको ए लेवल्स में भेज देंगे. एंड जस्ट लाइक दैट इलेक्ट्रॉन्स को भी हम उनके लेवल्स ऑफ एनर्जी पे अरेंज करते हैं. सो व्हेन वी आर अरेंजिंग स्टूडेंट्स वी अरेंज देम बेस्ड ऑन देयर नॉलेज. नाउ व्हेन वी आर अरेंजिंग इलेक्ट्रॉन्स वी अरेंज देम बेस्ड ऑन देयर एनर्जी लेवल्स. ओके एंड व्हेन इट कम्स टू द एनर्जी लेवल्स वी हैव डिफरेंट व्हाट वी कॉल शेल्स. सो उन लेवल्स को हम बोलते हैं शेल्स. एंड एवरी शेल कैन हैव डिफरेंट नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन इट. Now, shells have some capacity. Okay? And this is particularly for IGCSE people, ki capacity is important. Her shell ki ek khas level of electrons hota hai, jo wo apne andar, matlab unko manage kar sakta hai. Theek hai? So, those electrons jinko wo manage kar sakta hai, unko hum bolte hain, they can have n square pairs of electrons. Because electrons try to be in pairs, so they can have n square pairs. यानी कि first shell है ना तो one square यानी one pair होगा. और वो कितने electrons होते हैं? Two. अगर second shell है तो two square होगा. तो वो कितने electrons होते हैं? Four. Third shell है three square 9. Fourth shell है four square 16. इस तरह से हमारे पास ये pairs of electrons हैं. और अगर आपको एक्चुअल इलेक्ट्रॉन देखना है कि अच्छा नहीं मुझे पेयर्स नहीं देखने मुझे एक्चुअल नंबर चाहिए. सो इट्स गोइंग टू बी मल्टीप्लाई बाय टू ऑब्वियसली बिकॉज वन पेयर इज टू. सो इसका मतलब हुआ कि हमारा फर्स्ट शेल की कैपेसिटी है वन टाइम्स टू. सो वो हमारे पास बन जाएगी टू. सेकेंड शेल की कैपेसिटी क्या है. दिस इज कैपेसिटी दिस इज नॉट व्हाट दे हैव दिस इज द कैपेसिटी. यानी कि मैक्सिमम कितना हो सकता है. सो सेकेंड शेल इज टू स्क्वायर विच इज फोर एंड फोर टाइम्स टू एट. ओके थ्री स्क्वायर्ड 9 times 2 18 4 square 16 16 times 2 32 next one will be 5 squared 50. This is their capacity and this is all again for IGCSE people. You need to know this ki 2n square hota hai. Acha theek hai ho gaya. Does this mean ki electrons itne hote hain? Not necessarily. Zaruri nahi hai ki aise ho. To hota kya hai, they have a preferred number. The preferred number is either 0 or 8 or full. इसका मतलब है कि अगर मैं first shell को देखूं तो first shell में मेरे पास ये 2 electrons हैं जो कि जिसपे वो full हो जाता है. तो यानी कि वो first shell के लिए या तो 0 prefer करेगा या वो 8 prefer करेगा. लेकिन 8 तो नहीं आ सकता. तो इसका मतलब है या 0 prefer करेगा या 2. यानी कि या वो 0 हो सकता है या वो full हो सकता है. 8 हो नहीं सकता. Now let's look at the third shell या second shell. Second shell में हमारे पास 8 electrons हो सकते हैं. इसका मतलब है कि या तो वो 0 prefer करेगा या वो 8 prefer करेगा. हाँ उसके बीच में कोई हो तो हो सकता है. मतलब 6 भी हो सकते हैं 3 भी हो सकते हैं. But वो prefer 0 या 8 ही करेगा. If you look at the third one is complete at 18. That means 0 भी हो सकते हैं 8 भी हो सकते हैं 18 भी हो सकते हैं. सो वट हैपन्स अगर उनके पास उनका प्रेफर्ड नंबर ना मिले. सो अगर तो उसके पास 0 और 8 के बीच में तो वो उनको रख लेता है और मौका ढूंढता रहता है. इट लुक्स फॉर एन अपॉर्चुनिटी वेर इट कैन मेक इट 0 और 8 एंड वी कॉल दैट केमिकल बॉन्डिंग. एंड इफ इट हैज लाइक
9 आ जाते हैं उसके पास और वो 8 रखना चाहता है, तो इट कीप्स 8 टू इटसेल्फ, सेंड्स द अदर टू द नेक्स्ट शेल. तो अगर उसका प्रेफर्ड नंबर उसको मिल रहा है वो करेगा, बट अगर उसके ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हैं तो वो अगले शेल में उनको भेज देगा. सो अगर किसी थर्ड शेल के पास 20 इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं तो वो 18 रखेगा बिकॉज दैट्स प्रेफर्ड नंबर फुल, एंड देन 2 आगे भेज देगा. ओ लेवल्स पीपल यू जस्ट नीड टू नो अबाउट 0 and 8. यू जस्ट नीड टू नो कि फर्स्ट शेल में 2 हो सकते हैं, सेकंड में 8 हो सकते हैं, थर्ड में 8 हो सकते हैं, फोर्थ में 8 हो सकते हैं. फोर्थ से ज़्यादा आपके सिलेबस में नहीं आएगा. IGCSE people, you might get configuration जहाँ पे इस तरह से होगा कि वो 2, 8, 18 और 2 हो जाएगा, which is fine. आपको ये पता होना चाहिए कि या वो 0 होता है या 8 होता है या फुल होता है, ठीक है. सो दैट्स अ स्लाइट डिफरेंस बिटवीन द टू सिलेबसेस. ओके, नाउ व्हाट इफ दे हैव अ नंबर दैट इज क्लोजर टू 8 एंड नॉट 0? सो दे विल ट्राई टू मेक इट 8. हाउ डू दे डू दैट? बाय गेनिंग इलेक्ट्रॉन्स. सो हनिया, टू आंसर योर क्वेश्चन दैट क्लोरीन विल इट गेन और नॉट, क्लोरीन हैज 7 इलेक्ट्रॉन्स इन द लास्ट शेल अगेन, सो वो उसको 8 बनाने की कोशिश करेगा, इसका मतलब है वो 1 गेन करेगा, ठीक है. सो दैट्स द इंपॉर्टेंट थिंग, बट वी विल अगेन रिविजिट दिस व्हेन वी टॉक अबाउट आयनिक और कोवेलेंट बॉन्ड्स. ओके, सो नाउ वी नो दैट इलेक्ट्रॉन्स हैव टू बी इन शेल्स बेस्ड ऑन देयर एनर्जीज. ऑब्वियसली जो छोटा शेल होगा उसकी एनर्जी कम होगी, जो बड़ा शेल होगा उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी. ओके, सो दैट्स वन थिंग That you need to know. तो हमारे पास different shells हैं, उनकी different energies हैं. तो छोटा shell छोटी energy, बड़ा shell ज़्यादा energy. Okay, so सबसे पहले वो छोटे shell में जाएगा, उसको fill करने की कोशिश करेगा. How do we show these shells? By drawing circles. Okay, so we take these shells and we draw circles around them. और वो circles जो है ना, they are supposed to tell us कि अच्छा किस तरह से ये atom है. So I'm going to take a few examples and I'm going to draw them. To just see कि क्या हमें एटम्स को ड्रॉ करना आता है या नहीं आता. सो लेट्स टेक द एग्जाम्पल ऑफ अ वेरी सिंपल एटम, हाइड्रोजन. सो इफ आई टेक हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हैज़ 1 इलेक्ट्रॉन. क्यों? इसके प्रोटॉन्स 1 है और इसके प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन सेम है, तो 1 इलेक्ट्रॉन. सो सबसे पहले हम इसका न्यूक्लियस बनाएंगे, एंड दैट्स न्यूक्लियस. यू डोंट नीड टू ड्रॉ अ सर्कल फॉर न्यूक्लियस, रिमेंबर दिस. यू डोंट नीड टू ड्रॉ अ सर्कल फॉर न्यूक्लियस. क्यों? क्योंकि अगर आप वो सर्कल बनाओगे, इट इज़ पॉसिबल कि एग्जामिनर को लगे कि ये तो इसने शेल बनाया, क्योंकि वो भी शेल भी सर्कल्स ही होते हैं. सो वी ट्राई टू अवॉइड ड्रॉइंग अ न्यूक्लियस. ओके, सो वी हैव 1 इलेक्ट्रॉन, तो पहला शेल बनाएंगे, इट्स अ सर्कल. ओके, एंड इन दैट वी विल पुट द इलेक्ट्रॉन. अब जब आप इलेक्ट्रॉन को फिल कर रहे हो ना इसके अंदर, देर आर 3 सिम्बल्स दैट आर अलाउड इन द एग्जाम फॉर यू. ओके, एंड दो सिम्बल्स आर, you can either use a circle or you can use a cross or you can use a filled in circle. Okay, and that's it. Those are the only 3 allowed symbol for drawing an electron. It's up to you which one you choose, but just be consistent. agar aap baat kar rahe ho na ke cross use karna hai, तो उस एटम के लिए सारे क्रॉसेस यूज करो. मैं और एग्जांपल देता हूँ. लेट सपोज हमने मैग्नीशियम बनाना. मैग्नीशियम में 12 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. ओके, ओके, सो मैग्नीशियम हैज 12 इलेक्ट्रॉन्स. अब सबसे पहले हम देखेंगे वो इलेक्ट्रॉन्स फिल कैसे होंगे. सो सबसे पहले हम इसका ड्रॉ कर देंगे न्यूक्लियस. ओके, देन वी हैव 12 इलेक्ट्रॉन्स. सो फर्स्ट शेल में 2 आ सकते हैं, आ सकते हैं. सेकेंड शेल में 8 आ सकते हैं. डू वी हैव 8? वी हैव 12, उनमें से 2 किए हैं तो हमारे पास अभी भी 10 बड़े हुए. सो 8 आ जाएंगे. नाउ वी हैव 2 and 8, 10. वी हैव फिट देम इन, हमारे पास 2 रह गए. सो 2, 8, 2, एंड दिस थिंग द थिंग दैट आई हैव रिटन 2, 8, 2. आप कॉमर्स भी लगा सकते हो, आप डॉट्स भी लगा सकते हो. सो आप 2.8.2 भी लिख सकते हो. दिस इज कॉल्ड कॉन्फिग्रेशन. हाइड्रोजन की सिर्फ 1 होगी. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हमें 3 शेल्स बनाने. सो एक शेल हो गया, दूसरा शेल हो गया, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, एंड थर्ड शेल हो गया. ओके,
सो तीन शेल्स बना ली. नाउ वी पुट द इलेक्ट्रॉन्स इन. आई टोल्ड यू दैट यू कैन यूज अ सर्कल, अ क्रॉस और अ फिल्ड इन सर्कल. सो हम फिल्ड इन सर्कल लेते हैं. सो दिस इज मैग्नीशियम. आई एम गोइंग टू यूज अ क्रॉस फॉर दिस. सो वन एंड टू. यू कैन ड्रॉ द एमेल्सफेयर. लाइक आप ये कर सकते हो कि यहाँ पर ड्रॉ करने के बजाय मतलब एक इधर बनाया तो एक इधर बना दो. दैट्स अप टू यू. बट आई ऑलवेज प्रेफर टू पुट देम इन पेयर. सो आई विल जस्ट पुट देम टुगेदर. नाउ वी हैव एट इन द सेकेंड शेल. आई कैन नॉट पुट मोर देन टू इन द फर्स्ट शेल. उसकी कैपेसिटी खत्म होगी. सो एट इन द सेकेंड शेल. सो टू फोर सिक्स एट एंड टू इन द लास्ट शेल. एंड देयर यू गो. Now, these last shell electrons are called valence electrons or outer electrons. You can also call them outermost electrons. Okay? And they're important for a very important reason, that is that chemical properties are determined by valence electrons only. Any other electron that's in there will not determine the chemical properties. So you have to remember that if you change protons, you're not changing chemical properties. If you change neutrons, you're not changing chemical properties. The only way you can change chemical properties of something, if you change the number of electrons that it has in the last shell, the outer shell, अगर वो इलेक्ट्रॉन चेंज हो रहे हैं तब ही उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो रही. और इसका एक और मतलब भी बनता है, अगर दो डिफरेंट एटम हैं और उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज आपने सेम सोची कि हाँ ये सॉरी अगर आपने दो एटम्स देखे हैं और आपने कहा कि इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सेम है, तो उसका मतलब ये होगा कि उनके लास्ट शेल में एक जितने इलेक्ट्रॉन हैं. और अगर कोई दो एटम्स आपको मिलते हैं जिनके लास्ट शेल में दो ही इलेक्ट्रॉन हैं, तो इसका मतलब है उन दोनों की प्रॉपर्टीज सेम है. दोनों के लास्ट में तीन हैं तो दोनों की प्रॉपर्टीज फिर भी सेम है. क्यों? क्योंकि द नंबर ऑफ लास्ट इलेक्ट्रॉन्स, आउटर इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, दैट डिटरमिन्स द केमिकल प्रॉपर्टीज. सो इफ टू एटम्स हैव द सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, दे हैव सेम केमिकल प्रॉपर्टीज. एंड टू एटम्स दैट हैव सेम केमिकल प्रॉपर्टीज हैव सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. सो दैट्स द impact of valence electrons on the atom or its properties on the of the atom or to determine the properties of the atom for this. Okay, so that's how it goes. All right, now why does it have two in the last shell? Because I have 12 in total. Two in the first one, I'm left with 10. Eight in the next one, I'm left with two. So two in the last shell, and there you go. So you can draw a cross, you can draw a circle, you can draw a filled in circle. All three are acceptable. Okay? So just make sure you use one of these three symbols. Okay. Another important thing, when you're drawing it in the exam, it's not important to use a compass or to draw a very good circle. Remember, this is not like a test of your art skills. It's basically to show that you understand how this thing behaves. ठीक है, बस ये आपको समझ आना चाहिए. अगर वो आपको आता है, इट्स गुड इनफ. ओके, नाउ इज देयर अ वे टू डू द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बट इन अ मच सिंपलर मैनर? टर्न्स आउट देयर इज. सो आई एम गोइंग टू टेक योर पीरियोडिक टेबल फ्रॉम द सिलेबस. जस्ट गिव मी अ मिनट.
Okay, so this is the periodic table, the one that you will be getting in your exam. Okay, so we will consult it multiple times और इसको हम use करते रहेंगे. So here it is. Okay, so let's see. Alright. So let's look at these symbols. सबसे पहले उसने हमें बताया center में उसका atom का सिंबल है H, उसका नाम है हाइड्रोजन. एंड देन देर आर टू नंबर्स. इन द केस ऑफ हाइड्रोजन द टू नंबर्स आर द सेम, बट दैट्स नॉट द केस फॉर एनी अदर एटम इन द पीरियोडिक टेबल. तो पहले बता देते हैं कि वो है क्या. द नंबर विच इज स्मॉलर इज द एटॉमिक नंबर, इट्स अ नंबर ऑफ प्रोटॉन्स. द नंबर दैट इज बिगर, इट इज यूजली द रिलेटिव एटॉमिक मास. वो क्या होता है वो हम देखेंगे, रिलेटिव एटॉमिक मास क्या होता है. बट फॉर नाउ विल जस्ट टेक दैट एज टू बी द एवरेज मास ऑफ द एटम. क्या इस एटम का एवरेज मास ही है. सो फॉर एग्जांपल इफ आई लुक एट बेरिलियम, देन बेरिलियम हैज फोर एज इट्स प्रोटॉन नंबर. मतलब एवरी एटम दैट हैज फोर प्रोटॉन्स दैट्स गोइंग टू बी बेरिलियम, एंड नाइन एज इट्स एवरेज मास. ठीक है, तो हमारे पास एक एवरेज बेरिलियम एटम का मास नाइन होता है. ठीक है, तो ये हमारे पास बन गया. अब क्या मैं इसकी प्रॉपर्टीज डिटरमिन कर सकता हूँ जस्ट बाय लुकिंग एट वेयर इट इज इन द पीरियोडिक टेबल? यस. सो लेट्स लुक एट मैग्नीशियम ओवर हियर एंड लेट्स जूम आउट अ लिटिल बिट. लेट्स लुक एट द स्ट्रक्चर ऑफ द पीरियोडिक टेबल. देयर आर रोमन नंबर्स, इफ यू नोटिस देयर रोमन नंबर्स एट द टॉप. ये हमारे सामने हैं एंड देन दे कंटिन्यू हियर. दीज आर बेसिकली कॉल्ड ग्रुप्स. दीज ग्रुप्स टेल यू how many valence electrons anything has, last shell electrons. So isme do hai magnesium mein. Let's see iska group number 2 hai. Yes, magnesium is in group 2, which is why its last shell has 2 electrons. Or basically group 2 hame ye bata raha hai ki uske last shell mein 2 electrons hain. It's not ki koi bahut badi conspiracy hai ki jab jinhone periodic table banaya unhone saron ke sare टू कर दिए. बेसिकली पीरियोडिक टेबल का मकसद ये है कि हमें वो बताना, हमारे लिए जानना आसान हो. अस्सलाम वालेकुम अहमद. ओके, सो वी हैव मैग्नीशियम हियर, इट हैज टू इन द लास्ट शेल और हमारे सामने ग्रुप नंबर बी इसका टू है. सो बेस्ड ऑन इट्स प्लेसमेंट इन द पीरियोडिक टेबल हम बता सकते हैं इस लास्ट शेल में क्या होगा. पहली बात तो ये होगी. अच्छा, दूसरी बात देखते हैं. इट इज इन द थर्ड रो. So this is the first row, this is the second row, this is the third row, fourth row, fifth, sixth, seventh. Total 7 rows. These rows are called period. And these are supposed to tell you how many shells you have. So this is a period number 3. Which means this has 3 shells. Let's see, did it have 3 shells? Yes, magnesium had 3 shells. So iska matlab hai that the placement in the periodic table tells me, assalamu alaikum wasay, periodic table tells me that if it is in the third row, it will have 3 shells, and if it is in the second column, it will have 2 in the last shell. So what about the inner shells? Wo complete honge. Theek hai? So let's pick something. Let's say we pick aluminum. Let's look at its placement. Third group. तो लास्ट में 3 होने चाहिए. थर्ड रो तो 3 शेल्स टोटल होने चाहिए. सो दैट मींस एल्यूमिनियम ड्रॉ करेंगे, एल्यूमिनियम शुड हैव 3 शेल्स. इज दैट ट्रू? लेट्स सी. ओके, एंड इट इट वॉज इन द थर्ड ग्रुप. तो इसका मतलब लास्ट शेल में 3 होने चाहिए, 1, 2, 3. तो अंदर वाले वो फिल्ड हैं, तो ये 2 होंगे और ये 8 होंगे. लेट्स सी इफ दिस इज एक्चुअली एल्यूमिनियम. एल्यूमिनियम के पास होते हैं 13 इलेक्ट्रॉन्स. सो 13 में से फर्स्ट शेल में 2 आ जाएंगे, सेकेंड शेल में 8 आ जाएंगे, थर्ड शेल में वी आर लेफ्ट विद जस्ट 3. सो यस, यस मारिया, आई विल. So 2, 8, 3, and clearly you can see that we have 3 shells, and we have 3 shells, 1, 2, 3, and we have 3 in the last shell, and yes, we do have 3 in the last shell, 1, 2, 3.
Okay, so based on that, you can easily figure out where something is in the priority table. And can that tell us about the configuration? Yes, all you need to do. Look at the column, that's the last shell electrons. Look at the group, or the, and that is the last shell electrons. Look at the period or the row, that is the number of shells. Let me take another example. Let's say we take chlorine. Okay, so seventh group, so that means seven in the last shell. And third period, that means third row. So iska matlab hai iske paas teen shells hain aur last mein seven. So let's do it. So we have chlorine, again not drawing the nucleus, three shells. Okay, so 1, 2, and 3. Sorry. Oh, it breaks down. Okay. So first we'll have 2. So I'll just put 2. Last wale mein 7 hone chahiye na. Pehle main unko dal deta. 6 and 7. And now the inner ones will be complete. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So I have 17 electrons. First one will have 2, second one will have 8, third one will have 7. And yes, the total is 17. So does that match its position in the priority table? Yes. It has 7 in the last shell and it has 1, 2, 3 shells. So just like that, we know where something is in the priority table and how many electrons it has. हमें उसको देखते साथ उसकी placement के साथ उसकी configuration का अंदाजा हो जाएगा. Okay? You will not be required to draw very big atoms. मतलब आपको 20 से बड़ा कोई atom draw करने के लिए वो नहीं देगा. But even then, अगर 20 वाले को भी हम देखें, तो it's in the fourth row. यहाँ पे हम देखते हैं 20 electrons किस में. So this one is number 20. Why? Because the proton number at the top is 20. So you, इन numbers को भी देखें, 3, 4, 5, 6. इस तरह से rise करते जा रहे हैं. These numbers are increasing from left to right. So if I say element number 26, तो आप देखोगे कि अच्छा 26 is iron, so there it is. मैं आपसे कहता हूँ element number 75, so आप 75 देखोगे कि वो ये है, so that is uranium. So based on where something is in the periodic table, you can figure out इसके configuration and obviously the number of that one is going to determine how many electrons it has, how many protons it has, and how does it go about it. So that is it for today, the configuration. We learned about atoms, we learned why atoms are special because they have the same properties as elements and they're the smallest particle to do that. We learned that elements are made from atoms and all elements have the same type of atoms. Every atom has nucleus inside it, which has protons, which are positive with one mass. They determine the element. Then we have neutrons inside the nucleus. They are neutral. They have one mass but zero charge. And they make isotopes of the same element. And then we have space surrounding that nucleus, which is really huge. And there we have electrons moving around in shells. And they have zero mass, roughly. We just ignore it. Negative one charge. And they form ions. Isotopes kya hote hain? When you take isotopes, you're basically saying that you're changing the neutrons, but you're fixing the protons. So proton hote rahenge, neutron change hote jayenge. And then there are two kinds of ions. There's the cation, there's the anion. Cation is positive, which means it has lost electrons. And anion is negative, which means it has gained electrons. There's an excess of electrons there. This is how we show these atoms. So this is the symbol. The left side is for the mass and the proton number. Proton number, as I told you, determines the element. So proton number, chota number hoga hamesha. Only in the case of hydrogen, वो सेम होता है. क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन नहीं है, तो टोटल मास उसका 1+0, 1. अच्छा, ऑन द राइट साइड द टॉप इज ऑलवेज फॉर चार्ज, जो पॉजिटिव है नेगेटिव है कितना है, एंड द बॉटम इज ऑलवेज फॉर नंबर ऑफ एटम्स दैट दे आर बॉन्डेड टुगेदर. वी विल सी दैट लेटर ऑन. अगर एग्जामिनर आपसे कहता है कि आइसोटोप्स बनाओ, जस्ट चेंज द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ऑन इट. सो अगर टोटल मास 40 है, 38 कर दो, 42 तक चले जाओ. 1 or 2 का डिफरेंस करने, ज़्यादा नहीं करना. रेडियो एक्टिविटीज व्हेन द न्यूक्लियस इज अनस्टेबल, सो इट ब्रेक्स डाउन, गिव्स अस हीट, लाइट, अदर थिंग्स.
एंड देन वी हैव इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, इलेक्ट्रॉन्स हैव एनर्जी, उस एनर्जी की बेस पे वो शेल्स में होते हैं और हर शेल की कैपेसिटी होती है और स्टिल विदाउट दैट कैपेसिटी दे हैव द प्रेफर्ड नंबर और प्रेफर्ड नंबर 0, 8 या फुल होता है जो भी नियरेस्ट हो. ठीक है, सो देन वी ड्रॉ दीज एटम्स एंड आई वुड सजेस्ट यू ऑल्सो ट्राई टू ड्रॉ द फर्स्ट 20 एटम्स और एटलीस्ट एनी 5 ऑफ देम रैंडमली सो दैट यू अंडरस्टैंड वॉट दे आर एंड हाउ यू कैन एक्चुअली डू द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. I'll see you tomorrow inshallah 9 o'clock and we will solve some questions of this thing and we'll also see how ions are made. All right, take care, thank you for watching, Allah Hafiz.